हाँ तो दोस्तों ये पंप खराब हो गया था बात करना मत होता तो है। ये पंप हमने बनाया है। बिस्मिल्लाह कर गाला मिला अभी इसको बनाकर टेस्ट करेंगे और देखते हैं पानी कैसा है। तो देख रहे हैं भाई पानी तो माशाल्लाह अच्छी आ रही है। अब हम प्रेशर चेक कर रहे हैं प्रेशर कितना आ रहा है इसमें। हाँ तो गाइज प्रेशर तो अभी 750 के करीब है, 750 करीब आ जा रहा। माशाल्लाह प्रेशर भी अच्छी आ रही है मोटर में। ये 3 HP का मोटर है।